मुर्गी ने अपनी पैर को रगड़ा तो एक किरा निकला। फिर बतख को भी निकालने के लिए कहा। बतख को पता था कि मुझसे नहीं निकलेगा। तभी बतख का केश उड़कर किरा के ऊपर चला जाता है। फिर कैसे भी करके बतख ने अपनी केश को सर पर लिया। फिर बतख ने अपनी हाथ से केश को पकड़कर मुर्गी को इशारा किया। फिर क्या मुर्गी आया और बतख से प्यार का इजहार करने लगा। मुर्गी अचानक से ऊपर उड़ जाता है। मुर्गी फिर से बतख के पास जाने लगा, लेकिन मुर्गी कहीं और चला जाता है। इधर बतख ने अपना लुक देख रहा था। बतख ने अपना टोपी खोला तो उसमें किरा था। किरा गया और बतख के कपड्डा में घुस गया। फिर किरा ने अपना काम शुरू किया और बतख डिस्को डांस करने लगा। बतख को डिस्को डांस करते देख